हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है कंचन लाइफलाइन चैनल पर। आज हम वीडियो पर टस्सिन डीएमआर सिरप के बारे में बात करते हैं। यह सिरप सूखी खांसी का इलाज करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। सूखी खांसी एक प्रकार की खांसी है जिसमें किसी प्रकार के बलगम या म्यूकस का उत्पादन नहीं होता। यह गले में एक सुरसुराहट की अनुभूति या खुजली पैदा कर सकता है और ठंड, फ्लू, एलर्जी या गले में जलन के कारण हो सकता है। इसके अलावा यह एलर्जी के लक्षणों को भी कम करता है, जैसे आँखों से पानी आना, छींक और बहती नाक। इस दवा की खुराक और अनुपान की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लेना चाहिए और इस्तेमाल करने से पहले लेवल की जांच ज़रूर करनी चाहिए और इसे मापने वाले कप से मापें और फिर हिलाकर इसे पिएं। इस दवा से चक्कर या नींद आ सकती है, इसलिए जब तक आप यह ना जान लें कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक ड्राइव या ऐसा